नमस्ते, वेलकम टू माय चैनल स्टे फिट विद विनी। सर्दियों का मौसम है और साथ ही लोगों में अस्थमा, खांसी, जुकाम की समस्याएं भी बहुत बढ़ गई हैं। कई लोगों को सर्दियों में बार बार खांसी जुकाम होने की समस्याएं बहुत ज्यादा रहती हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इन्हीं समस्याओं को दूर करने के लिए भस्त्रिका प्राणायाम करने की विधि और इसके फायदों के बारे में बताने वाली हूँ। तो वीडियो चलिए स्टार्ट करते हैं। भस्त्रिका प्राणायाम हमारे माइंड एंड बॉडी में ऑक्सीजन के लेवल को बढ़ाता है, हमारे माइंड एंड बॉडी में एनर्जी देता है। ये स्ट्रेस को रिड्यूस करता है, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस की समस्याओं से छुटकारा दिलाता है और मेमोरी को स्ट्रॉन्ग करता है। ये टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। जिन लोगों को नींद ना आने की समस्या है, भस्त्रिका प्राणायाम करने से नींद अच्छी आती है। हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, बार बार होने वाले खांसी जुकाम की समस्या को दूर करता है, इनडाइजेशन की प्रॉब्लम को ठीक करता है। भस्त्रिका प्राणायाम हमारे हेयर फॉल की समस्या से भी छुटकारा दिलाता है, मन को शांत और एकाग्रता बढ़ाता है और हमारे गुस्से को भी कंट्रोल में रखता है। हाई स्पीड में भस्त्रिका प्राणायाम करने से ये हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को प्रेशराइज करता है, इसलिए हार्ट की प्रॉब्लम में, प्रेगनेंसी में भस्त्रिका प्राणायाम करना अवॉइड करें। जिन लोगों को हाई बीपी है, अल्सर की समस्या है या मिर्गी या माइग्रेन की समस्या है, वो लोग भी हाई स्पीड भस्त्रिका प्राणायाम करना अवॉइड करें। मेंस्ट्रुएशन में भी भस्त्रिका प्राणायाम एडवाइस नहीं किया जाता है। अब मैं आपको बताती हूँ भस्त्रिका प्राणायाम करने की विधि के बारे में। भस्त्रिका प्राणायाम करने के 3 लेवल्स होते हैं। फर्स्ट लेवल होता है बिगिनर्स के लिए, जो बहुत स्लो होता है, और सेकंड लेवल होता है मीडियम स्पीड में, और थर्ड लेवल होता है हाई स्पीड में। मैं आपको तीनों लेवल्स करने की विधि बताती हूँ। अगर आप बिगिनर्स हैं तो लेवल 1 से स्टार्ट करें। लेवल 1 में स्पीड बहुत स्लो होती है। दोनों हाथों को इस तरीके से साइड में रखें, मुट्ठी को हल्का सा बंद करें, धीरे धीरे लंबा गहरा सांस लेते हुए हाथों को ऊपर ले जाएं और एक्सहेल करते हुए हाथों को इस तरीके से डाउन करना है। लेवल 2 में थोड़ी सी स्पीड बढ़ जाती है, इस तरीके से। लेवल 3 में स्पीड थोड़ा और बढ़ जाती है। इस तरीके से भस्त्रिका प्राणायाम करते हुए आपको अपना पूरा फोकस अपनी सांसों पे केंद्रित करना है। इनहेल एंड एक्सहेल करते हुए अपना पूरा फोकस अपने चेस्ट पे करना है, अपने पेट पे करना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।